क्या आप जानते हैं स्टील कोयल को बनाकर रोल करना तो आसान है, लेकिन इसको दोबारा खोलना उतना ही मुश्किल काम है। इसीलिए बहुत बार इनको हाइड्रोलिक कटर मशीन के नीचे रखकर काटना पड़ता है। आखिर क्यों? तो दोस्तों, इस एक कोयल में हजारों किलो वजन होता है जो काफी प्रेशर के साथ बंधी होती है। ऐसे में कोई भी मजदूर पास जाकर जब इसको खोलता है तो तेजी से खुलने की वजह से उसकी जान को खतरा भी हो सकता है। कुछ लोग तो इनको खोलने से इतना डरते हैं कि इनको बीच से पिघलाकर काटने लगते हैं। वहीं अगर ये स्टील कोयल कहीं सड़क पर आपको लुढ़कती हुई दिख जाए तो इसे रोकने की गलती कभी ना करें, क्योंकि ये कोयल इतनी भारी होती है कि आपको हटने का मौका भी नहीं मिलेगा और आप इसके नीचे कुचले जाओगे। इसीलिए ये लोग भी इस कोयल के सामने नहीं जा रहे हैं, बल्कि लकड़ी के फट्टे डालकर इसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अगर इसको ट्रक में ले जाते समय ड्राइवर गलत जगह ब्रेक मार दे तो ड्राइवर का कैबिन ही कुचला जाएगा।